बड़े प्यारे अल्फाज हैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। फरमाते हैं इन्नल्लाह ज़वाली अल-अर्ज़, अल्लाह ने मेरे लिए पूरी जमीन को सुकेर दिया, लपेट दिया। फराए तो मशारिक़हा व मगारिबहा, मैंने उसके सारे मशरिक देख लिए, सारे मगरिब देख लिए। व इन्ना उम्मती सयबलुगु मुल्कुहा मा ज़ुवियली मिनहा, और यकीन रखो मेरी उम्मत की हुकूमत उन तमाम इलाकों पर कायम होकर रहेगी जो मुझे इस तरह जमीन को सुकेर कर और लपेट कर दिखा दिए गए। अब जिस शख्स को भी मोहम्मद की रिसालत पर ईमान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसे कोई शक नहीं हो सकता।